14 टन से एक तरफ को लोड मार दिया। 14 टन से जाते थे वेट बहुत है यार। कहाँ नीचे जाएगी गाड़ी गड्ढे में वो ऊपर वाला टायर उधर आएगा तो पूरी क्या बताया इस तरफ लगाओ ना भाई साहब, ये इस तरफ लगाओगे। तो गाड़ी तो अगर तुम्हारे 2 फीट आगे तो गाड़ी आ जाएगी। इस तरफ लगा के ऐसे जल्दी निकल जाती ना। पाइप जल देना। सूखी नहीं है मिट्टी, सूखी नहीं थी मिट्टी वहाँ। तिरपाल गए इसमें, चलो वहीं रोक देनी चाहिए यार, गाड़ी खाली है। तो कोई माने तब तो जब गाड़ी में